दुनिया में एक जगह ऐसी भी है जहां से गुजरते वक्त शिप्स और एयरप्लेन्स अचानक गायब हो गए। इस जगह को कहते हैं बर्म्यूडा ट्रायंगल, अटलांटिक ओशन का वो हिस्सा जिसे दुनिया का सबसे मिस्टीरियस एरिया माना जाता है। कुछ लोग कहते हैं यहां मैग्नेटिक वेव्स होती हैं, कुछ इसे एलियन से जोड़ते हैं और कुछ मानते हैं कि समुद्र के नीचे अभी भी अननोन सीक्रेट्स छुपे हैं। फॉलो कीजिए, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में हम सुनेंगे एक पायलट की लास्ट टेरिफाइंग रेडियो रिकॉर्डिंग।